आज सिस्टम का रियलिटी चेक में एक और स्कूल का रियलिटी चेक करेंगे। आपको बताएंगे कटिहार के संथाली टोला के प्राथमिक स्कूल के बारे में। वहां का हाल आपको बताएंगे जहां पर बच्चों के भविष्य को संवारने की जिम्मेदारी होती है। जो जिम्मेदारी निभाने वाले जो शिक्षक होते हैं उनको कौआ की स्पेलिंग तक नहीं मालूम। कौआ तो आप छोड़िए, देश के प्रधानमंत्री का नाम नहीं मालूम। प्रधानमंत्री को भी आप छोड़िए, बिहार के मुख्यमंत्री का नाम तक या शिक्षकों को नहीं मालूम। इस स्कूल में शिक्षा के नाम पर घना अंधेरा है और प्रिंसिपल साहब जो है वो बेफिक्र नजर आ रहे हैं। जब उनसे स्कूल की बदहाली को लेकर सवाल किया गया, स्कूल की बदहाल सूरत को लेकर सवाल किया गया, तो प्रिंसिपल साहब सवालों से यहां पर बचते हुए नजर आए। आपको बता दें, कटिहार के संथाली टोला प्राथमिक विद्यालय दरअसल शिक्षकों के ज्ञान का रियलिटी चेक है यहां पर, और इसको आपको इसलिए देखना चाहिए क्योंकि आपके यहां पर मासूम बच्चे स्कूल में पढ़ने के लिए आखिर क्या जाते हैं। ये जूस और आइसक्रीम शॉप चलाते हैं और हर महीने 3 लाख तक कमाते हैं। आपको शुरू करना है, इनसे सीखना है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए। तो देखिए, सिस्टम के रियलिटी चेक में आज बात करेंगे कटिहार की। जी मीडिया की टीम ने अलग अलग जिले की सरकारी स्कूलों में जाकर जमीनी पड़ताल की। वहां पर संसाधनों का घनघोर अभाव दिखा तो शिक्षकों के ज्ञान के अंधकार ने अचंभित भी कर दिया। आप इनके यदि ज्ञान को परखेंगे तो आपका दिमाग एकदम चकरा जाएगा। आपको बता दें कि स्कूल की एक शिक्षिका क्लास में खर्राटे लेती नजर आई। आवाज लगाने पर भी उनकी नींद वहां पर नहीं टूटी। और आप इसमें ये रिपोर्ट में देखिए। कौआ को जाना है? हाँ, कौआ जाना है। हाँ। स्पेलिंग क्या? PARROT। कौआ का मैंने पूछा। कौआ। CROO। ये तो महज एक झलक है, आप अपनी नजरें जमाए रखिए। आज हम आपको बिहार की स्कूली शिक्षा की वो तस्वीर दिखाने जा रहे हैं जो आपके लिए देखना और सुनना बेहद जरूरी है। आप अपने बच्चे को शिक्षित बनाने के लिए, ज्ञानवान बनाने के लिए स्कूल भेजते हैं, लेकिन स्कूल में गुरुजी ऐसा ज्ञान दे रहे हैं जिसकी कल्पना आपने नहीं की होगी। तस्वीरें कटिहार की हैं। जी मीडिया की टीम सरकारी स्कूलों का रियलिटी चेक करने निकली। प्राथमिक विद्यालय संथाली टोला में शिक्षिका अनुपमा कुमारी हमें क्लास लेती नजर आई। हमने उनसे साधारण से सवाल पूछे तो वो अजब गजब जवाब देने लगी। कौआ को जाना है? हाँ, कौआ जाना है। हाँ। स्पेलिंग क्या? PARROT। कौआ का मैंने पूछा। कौआ। CROO। ध्यान। क्या? हेडमास्टर जानते हैं? HEADMASTER। हेडमास्टर। शिक्षिका ममता कुमारी से भी हमने कुछ सवाल पूछे। उनका क्या जवाब था वो भी सुन लीजिए। प्रधानमंत्री का नाम जानती हैं? उप मुख्यमंत्री का क्या नाम है सर? कौन उप मुख्यमंत्री? शिक्षा मंत्री का क्या नाम है? उप मुख्यमंत्री। शिक्षा मंत्री का नहीं याद है। जी? शिक्षा मंत्री का नाम याद नहीं है। नया बने हमें याद नहीं आ रहा है। कॉकरोच का मतलब क्या होता है? जी? कॉकरोच का मतलब? कॉकरोच तिलचट्टा। स्पेलिंग क्या होता है? कॉकरोच का स्पेलिंग भूल गए, नहीं बता पाएंगे। शिक्षिका दीपाली क्लास में ही खर्राटे लेती हुई दिखी। मैडम मैडम की आवाज भी उनकी नींद तोड़ने में नाकाम होती नजर आई। जब वो नींद से जागी
तो सिर दर्द बताने लगी। मैडम आप सो रही थी सर दर्द करता था ना जी? सर दर्द करता था। हेडमास्टर मुकेश आर्य से जब स्कूल के हालात के बारे में पूछा गया तो जवाब देने के बजाय वो कैमरे पर बार बार हाथ मारते दिखे। आपके स्कूल में बच्चे आप जबरदस्ती क्यों कर रहे हैं? अभी समझ नहीं आ रहा हमको। तो बच्चे अरे आपको एक मिनट हमको मैसेज दे दीजिए आप। क्या मैसेज दे रहे हैं कि बच्चे आपके स्कूल देखिए में ये हम तो उसका जवाब देंगे ना आपको। क्या? तो अभी रुकिए ना पहले एक मिनट। आप छोड़े। आज टोटल कितने वो बच्चे छोड़िए हैं? पहले बदतमीजी नहीं बदतमीजी हम कहाँ कर रहे जो आपको आप बिना मतलब आए हैं यहाँ पे। हैं? बच्चे कितने हैं? खाना कितने लोगों का बन रहा है? हम खाना 20 आदमी का बन रहा है। और सुनिए 20 बच्चे का बन रहा है बस। क्यों? बच्चे जितने हैं उतने ना। बच्चों को बुलाते नहीं है आप? आप जाते हैं, बच्चे आ रहे हैं यहाँ तो पे। आप कहाँ भागे जा रहे हैं? पहले देखिए जबरदस्ती नहीं। आप पहले लेटर लेकर आइए पहले। अब प्राथमिक विद्यालय न्यू कॉलोनी सिरसा की तस्वीरें देखिए। स्कूल की घंटी भी जुगाड़ से बनाई गई है। वहीं बच्चे जमीन पर बैठकर पढ़ाई कर रहे हैं। बांस बल्लियों से स्कूल बनाया गया है जिसकी छत एस्बेस्टस की है। स्कूल की प्रिंसिपल उषा देवी तमाम मुश्किलें गिना रही हैं। झूले में क्यों आता है? यहाँ व्यवस्था नहीं है रखने का। क्या? यहाँ नहीं है जो कि यहाँ बना हुआ, यहाँ रखने का साधन नहीं है तो लेके आते हैं, लेके चले जाते हैं। किस चीज में लेके आते हैं? झोले में लेके आते हैं। क्या रहता है झोले में? झोले में रहते रजिस्टर रहता है, बाल पंजी रहता है, जो पूरा रजिस्टर है स्कूल का सब लेके आते हैं, जाते हैं। यहाँ दिक्कत है कि शौचालय नहीं है, जमीन पर बैठ के पढ़ना पड़ता है, पानी अच्छा नहीं मिलता है, पंखा नहीं है, गर्मी लगता है, कराकट में बैठ के पढ़ना पड़ता है। स्कूलों की ये तस्वीरें उस भरोसे को तोड़ती दिखती हैं जिसके बूते अभिभावक अपने बच्चों के भविष्य को संवारने उन्हें स्कूल भेजते हैं। स्कूल में अगर ऐसे शिक्षक हों तो भला कोई छात्र यहां आकर क्या सीखेगा? राजीव रंजन, जी मीडिया, कटिहार। तमाम जानकारी के साथ जी मीडिया संवाददाता राजीव रंजन जुड़ गए हैं। राजीव, हम ये तस्वीरें लगातार दिखा रहे हैं, वहां का हाल हम लगातार दिखा रहे हैं, लेकिन आप सबसे पहले बताइए जब आप वहां पर पहुंचे आपने वहां पर क्या देखा? देखिए जो सच्चाई थी वो सामने दिख रही थी। जो व्यवस्था था, शिक्षा विभाग ने 211 विद्यालय जिनको बताया था कि भूमिहीन है, उन विद्यालयों के लिए भवन का निर्माण नहीं हुआ है, व्यवस्था वहां नहीं है, उनको एक कमरे में कैद कर दिया था। और उस कैद की तस्वीर थी, या तो बच्चे जमीन पर थे या पेड़ की छांव में थे या छत पर छांव के नीचे पड़ रहे थे या फिर एक बंद कोठरी में जानवरों की तरह बैठा दिया गया था। ये पूरा हाल इस सिस्टम का था जो शिक्षा विभाग ने व्यवस्थित कर रखा था। इस व्यवस्थित व्यवस्था पर बच्चे बता रहे थे कि जो उन्हें बुनियादी शिक्षा के लिए घर से लाया गया था, शिक्षा मित्र या शिक्षा टोलक जिसके लिए बहाल किए गए हैं, वो शिक्षक जो लोगों को जागरूक कर रहे हैं, वो बुनियादी व्यवस्था किस तरह की है वो बच्चे खुद बता रहे थे। बिल्कुल राजीव, देखिए परेशान करने वाली बात इसमें यह हो जाती है, जो छोटे छोटे मासूम बच्चे हैं वो स्कूल पढ़ने के लिए जाते हैं, स्कूल के हाल हमने देख लिए, जो टीचर है वो वहां पर सोई हुई हैं, जो एक और टीचर है जब उनसे सवाल किया जा रहा है वो भागते हुए नजर आ रहे हैं। तो क्या प्रिंसिपल का क्या कुछ कहना है? प्रिंसिपल ने क्या कुछ कदम उठाए? क्या कुछ प्रिंसिपल की ओर से कहा गया? देखिए जो व्यवस्था था, जो शिक्षा की व्यवस्था है वो तो अधूरी है, लेकिन जिस शिक्षक के भरोसे भविष्य गढ़ने की बात सरकार कर रही है, वो शिक्षक भी अज्ञानता के वश अपनी बात बता रहे हैं। बच्चों को जिस तरह से शिक्षित कर रहे हैं उस पर सवाल उठना लाजमी था। शिक्षा के विभाग के पदाधिकारी से भी इस विषय पर सवाल किया गया। उन्होंने कहा कि मॉनिटरिंग की जाती है, बीच बीच में शिक्षा विभाग की टीम जाती है, शिक्षकों जो ऐसे शिक्षक हैं जो अज्ञान हैं उनको प्रशिक्षित किया जाता है।
अज्ञानता की वजह से जो बुनियादी व्यवस्था है उस पर भी सवाल किया गया था। तो शिक्षा पदाधिकारी कहा कि जांच की जाएगी और कार्रवाई की जाएगी। जी पलक। बिल्कुल राजीव, आप वहां पर पहुंचे हुए, आपने इस पूरी स्टोरी को कवर किया, आपने स्वाभाविक सी बात है बच्चों से भी बातचीत की होगी क्योंकि बच्चे ही सही बता पाएंगे। बच्चों का क्या कहना है? टीचर्स आते हैं क्लास में, नहीं आते हैं, पढ़ाई करवाते हैं, नहीं करवाते हैं? देखिए, जो व्यवस्था थी वो बता रहे थे बच्चे कि हम लोग 20 बच्चे ही इस स्कूल में। प्रधानाध्यापक जो मध्याह्न भोजन की बात कर रहे थे वो भी बता रहे थे कि 20 बच्चों का ही भोजन बनना था, जबकि जिस जगह ये विद्यालय था पिछड़ा इलाका है, संथाली टोला है, उन पिछड़े इलाकों को शिक्षित करने के लिए विद्यालय बनाया गया था और वहां पर बच्चों की उपस्थिति जो 500 के करीब थी, जो रजिस्टर्ड हैं उनके नामांकित हैं 500 करीब बच्चे वहां पढ़ते हैं। महज 20 बच्चे उस विद्यालय में थे और 20 बच्चों के लिए भोजन तैयार किया जा रहा था। इस सवाल पर शिक्षक भाग रहे थे। जो 20 बच्चों को शिक्षा दिया जा रहा था वो शिक्षक भी अनपढ़ थे या तो सोए हुए थे। विद्यालय में जो व्यवस्था थी उससे बच्चे प्रभावित थे और बता रहे थे कि वो सिर्फ भोजन करने के लिए विद्यालय आए। बिल्कुल राजीव, देखिए बच्चे हैं, कल का भविष्य है। जब टीचर्स को प्रधानमंत्री नहीं पता, मुख्यमंत्री नहीं पता, स्पेलिंग्स नहीं पता, जब टीचर्स को नहीं पता होगी तो बच्चे कहां से बता पाएंगे? उसमें बच्चों का दोष नहीं कहलाएगा, दोषी ये शिक्षक हैं। ये बिल्कुल गलत। जिस व्यवस्था से शिक्षक गुजर रहे थे या अप्रशिक्षित थे, उन्हें सबसे जरूरी बात थी कि उन्हें शिक्षित किया जाए। वैसे शिक्षक जो विद्यालय में बच्चों को शिक्षित करने के लिए आ रहे हैं वो खुद अशिक्षित थे। इस बात पर जब सवाल किया तो हेडमास्टर भी भागते नजर आए स्कूल से। वो स्कूल में कवरेज करने से मना कर रहे थे कि आप इस तरह की व्यवस्था को कवरेज नहीं कर सकते हैं, इसके लिए आपको शिक्षा विभाग से एक लेटर इशू कराना पड़ेगा, तब आकर इस व्यवस्था को आप प्रकाशित कर सकते हैं। जी बिल्कुल राजीव, जिस तरीके से आप वहां की स्थिति बता रहे हैं, क्योंकि आपकी आंखों देखा हाल वहां पर, आपने आंखों से देखा, आपने बच्चों से बातचीत की, आपने वहां पर क्या कमी महसूस की? टीचर्स के अलावा आपको और क्या कमी वहां पर नजर आई? देखिए, जो व्यवस्था था शिक्षा विभाग का वो विद्यालय तो था, विद्यालय में मैदान नहीं था। अगर विद्यालय है तो रसोईया घर नहीं थी, अगर विद्यालय है तो शौचालय नहीं थी, अगर सब कुछ है तो पानी नहीं था, सब कुछ है तो बिजली नहीं थी। और इस सारे अभाव से जूझ रहा था शिक्षा का यह मंदिर। जहाँ विद्यालय अवस्थित था वो उन इलाकों के लिए, ग्रामीण इलाकों में अवस्थित था जहाँ लोगों को शिक्षित करने के लिए सरकार ने बीड़ा उठाया था। वो सारी बुनियादी व्यवस्था इन इलाकों में, इन विद्यालयों में उपलब्ध नहीं थी और इससे शिक्षक और वहाँ के जो पढ़ रहे अध्ययनरत बच्चे थे वो कमी महसूस कर रहे थे। शिक्षकों की कमी का अभाव शिक्षा पदाधिकारी बता रहे थे। वो अनुपात जोड़कर बता रहे थे कि हमारे जिले में कुल 58 बच्चे हैं एक शिक्षक पर, जबकि 40 बच्चे होने चाहिए थे। तो शिक्षकों की कमी का भी हवाला शिक्षा पदाधिकारी दे रहे थे। जी पलक। बिल्कुल राजीव, वाकई परेशान करने वाली बात हो जाती है जब सरकारी स्कूलों के हालात ऐसे होते हैं, बच्चों को वहां शिक्षा नहीं मिल पा रही है। फिलहाल बहुत बहुत आपका शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए। ये जूस और आइसक्रीम शॉप चलाते हैं और हर महीने 3 लाख तक कमाते हैं। आपको शुरू करना है, इनसे सीखना है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।